ना मीनाबाई अजीत सिंह परदेशी। पहले मेरे को बहुत तकलीफ होती थी, इतने जोर में वाला दिखेगा सब, ये बिल्डिंग में आवाज़ जाने का, मुंह आवाज़ बंदच नहीं होने का, खाना भी जाने का नहीं, नींद नहीं आने की। लोगों को मैं बोला यार मैं मरती, क्या करें बोला। तो फिर एक जन बोले नहीं ऐसे दवा ले तुम्हें, तो दवा ले पास में अभी 2-3 बरस दवा ली थी ये, तो ठीक है बिल्कुल। अभी आपका हार्ट का तकलीफ कैसा है? नहीं कुछ नहीं, अभी अच्छा है सब। डॉक्टर ने क्या बोला था आपको? डॉक्टर ने क्या बोला था? डॉक्टर ने बोला गोली चालू रखो, वो गोली भी चालू है, ये भी है। और ऑपरेशन का क्या बोला? हाँ ऑपरेशन करने बोला तो 3 लाख, तो कहाँ से लाने का, गरीब आदमी लाने का। तो ये लोग बोले तू नको ऑपरेशन कर, से टिकनी की नहीं हो भाई। तो वो बोले ये आहे वो ठीक है, ऐसी बैठी तरी हमको भला है ना, गिरते गिरते तो बोलते ऑपरेशन नहीं करने का। और अभी कैसे लग रहा है आपको? हाँ? अभी कैसे लगता है? अभी बहुत ठीक लगता है, अभी एकदम फ्रेश लगता है।